हेलो स्टूडेंट्स, सो टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस लास्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर. आवर टॉपिक वाज प्राइमरी सेल और ड्राई सेल. ओके, सो आई हैव टोल्ड यू प्राइमरी सेल आर दीज आर नॉट रिचार्जेबल. ओके, मीन ओनली वन टाइम यू कैन यूज इट. ओके, सो फर्स्ट एग्जांपल इज लैक्लेंसी सेल और यू कैन से ड्राई सेल. स्टूडेंट, जनरली दिस सेल इज ऑफ योर This cell is used in your torch, okay? In your torch, a cell is there. Here is a cap. When you will break this cell, then you will get a black color graphite stick, okay? So generally, this cell is used in the torch or gas geyser, okay? So how does it work? Let's start. Generally, student, this cell is made up of a zinc container. Okay, here it is the zinc container, and this zinc container act as anode, and inside the zinc container a graphite rod is there, and this graphite is act as cathode. Okay, so a separation is also there and between the anode and separation there is a paste, and this paste is of ammonium chloride and MnO2, manganese dioxide. Okay, this paste is there. Second thing is, student, here carbon, powdered carbon is also mixed. So let's discuss what is this. The space between the two electrode, mean between zinc and anode, a soaking paste of ammonium chloride, that is NH4Cl, and ZnCl2. Okay, what I told you, paste of NH4Cl plus ZnCl2 is mixed, okay, between the separation of two electrode. Okay, and so many time board has asked this question, what is the role of ZnCl2? Okay, so generally, student, this compound may produce ammonia, okay, because this is volatile component. So it will produce ammonia. If this ammonia will be free, then this cell may start leaking. Okay, ye leak ho jayega. So it is necessary to stop this ammonia. So we used ZnCl2, and this ZnCl2 forms a complex, and formula of this complex is ZnNH3O4 and outside Cl2. Okay, this complex. Yani ki ab isne is ammonia ko bahar nahi jaane diya, isko rok ke rakha. This is the role of ZnCl2. Okay, it protects the cell from leaking. Now what will happen, student? Now look the reaction at anode and cathode. So which metal, which is acting as the anode? Zinc container. So what will happen? This zinc container, that is zinc metal, will lose its electron. How many electron it will lose? 2 electron it will lose. Okay, these 2 electron will go at the cathode. And which metal is acting at the cathode? Graphite rod. So at graphite rod, MnO2, okay, a paste is there, na? Carbon and MnO2. Okay, this MnO2 will gain these 2 electron. Here oxidation state of manganese is +4. So it will gain 2 electron, and it will be changed into MnO plus ammonium chloride is also there, student. Okay, plus NH3. ओके प्लस H2O ऑल्सो, ठीक है ना. हालांकि दिस H2O जो होता है वो OH के फॉर्म में हम लिखते हैं इस तरह से. और ये जो अमोनिया बना है इसको ही रोकने के लिए भी मैंने पीछे बताया था क्या यूज़ होता है, ZnCl2 होता है. तो देखो सर्किट कंप्लीट हो गया. इलेक्ट्रॉन्स आर मूविंग फ्रॉम एनोड टू कैथोड. ओके, ऑक्सीडेशन अकर एट एनोड एंड रिडक्शन अकर एट कैथोड. सो व्हाट विल हैपन एट द कैथोड, मैग्नीज ऑक्साइड इज रिड्यूस्ड फ्रॉम +4 ऑक्सीडेशन स्टेट टू +3. अब यहाँ पर +3 क्यों बताया, क्योंकि पहले मैंने अभी क्या बताया था, MnO बनता है, लेकिन वो वाटर के साथ क्या ले लेता है, फिर OH भी ले लेता है. मीन ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ मैग्नीज इज -2 एंड ऑक्सीडेशन स्टेट नॉट मैग्नीज ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ ऑक्सीजन इज -2 एंड ऑफ हाइड्रोक्साइड -1. सो टोटल इज -3. व्हेन इट विल गो ऑन द नेक्स्ट साइड, वो आपको 11th क्लास में बताया हुआ कैसे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं, तो आपकी कितनी आ गई, +3 आ गई. ओके, सो अमोनिया प्रोड्यूस्ड forms a complex, here it is a gap, forms a complex with ZnCl2, Zn, and it gives this complex Zn
एन एच थ्री होल ट्वाइस, यही तो बताया ना मैंने आपको, जेड एन एन एच थ्री होल फोर, और बाहर क्या आ जाएगा, दो क्लोरीन आ जाएंगे। क्लोरीन नहीं दिखाओगे तो आपको टू यूनिट पॉजिटिव लगाना पड़ेगा, अदरवाइज यू विल राइट सी एल टू। ओके, आई थिंक आपको ये वाली बात समझ में आई होगी। एंड दिस सेल गिव्स द वोल्टेज ऑफ 1.5 वोल्ट, ठीक है ना। इस 1.5 वोल्ट से ही आप अपने टॉर्च वगैरह की लाइट को क्या करते हैं, ग्लो करते हैं, ठीक है ना। ओके, सो नेक्स्ट सेल इज, सेकेंड सेल इज मरकरी सेल। वॉट स्टूडेंट? मरकरी सेल, और यू कैन से मरकरी सेल और रिबनसन सेल स्टूडेंट, रिबनसन सेल एज वेल एज बटन सेल, बिकॉज इट इज़ अ बटन लाइक, जो आपकी वॉच में डलता है ना स्टूडेंट, एक छोटा सा सेल होता है वॉच में, या हेयरिंग एड्स में, सुनने वाली जो डिवाइस होती हैं उसमें भी एक छोटा सा बल होता है, ठीक है ना। सो हाउ डज इट वर्क स्टूडेंट? हियर इज ए स्मॉल टिप, ओके, एंड दिस टिप एक्ट एज एनोड, एंड द बॉटम ऑफ दैट सेल एक्ट एज कैथोड, ओके। सो दिस इज सेल केन, मीन इट इज ए कोटिंग, ओके, इट इज ए कवरिंग, हेयर दिस इज कवरिंग एंड दिस इज द सेक्शन, डाई सेक्शन कुछ भी कह सकते हैं आप इसको, ओके। ए गैसकेट इज देयर एंड ए सेपरेटर इज देयर, सेपरेटर मीन विच विल सेपरेट द केमिकल, जैसे अभी हमने पीछे भी डिस्कस किया था। तो देखते हैं क्या करते हैं, सेपरेटर के बीच में हम एक पेस्ट फिल कर देते हैं के ओ एच और जेड एन ओ का स्टूडेंट, के ओ एच और जेड एन ओ टू, एंड इट विल एक्ट एज इलेक्ट्रोलाइट, ओके। सो होगा क्या, सो स्टूडेंट ये थोड़ा स्पेस नहीं है इसमें तो आप देख लीजिए। सो एनोड, हेयर अगेन एनोड इज जिंक, बट एज द मरकरी इज एडेड सो इट विल फॉर्म द जिंक अमलगम। तो ये मरकरी की भी इसमें होता है, मरकरी सेल तभी बोलते हैं इसको, तो ये अमलगम बना देगा इसके साथ। सो इट विल टेक टू ओ एच, टू ओ एच फ्रॉम के ओ एच, ओके स्टूडेंट, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज इलेक्ट्रोलाइट हेयर स्टूडेंट, ओके। सो दिस इलेक्ट्रोलाइट हैज़ कंज्यूम्ड, रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ जिंक ऑक्साइड, जिंक ऑक्साइड प्लस वाटर बन जाएगा, और ये अपने दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से लूज कर देगा, एंड इट विल लूज टू इलेक्ट्रॉन। अगर इलेक्ट्रोलाइट कम होगा स्टूडेंट, देन वोल्ट जो होंगे वो इसके डाउन होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन मरकरी सेल की स्पेशलिटी है, इट गिव्स कॉन्स्टेंट वोल्टेज थ्रू आउट इट्स लाइफ। एंड ये क्वेश्चन कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछता है, व्हाई डज मरकरी सेल गिव कॉन्स्टेंट वोल्टेज थ्रू आउट इट्स लाइफ। तो अभी देखते हैं, KOH तो इसका कंज्यूम हो रहा तो होता हुआ सा लग रहा है, देखो यहाँ कंज्यूम हो गया ना, जिंक ने अपने साथ रिएक्शन करा के क्या बना लिया, जिंक ऑक्साइड बना लिया। लेकिन व्हाट विल हैपन टू द कैथोड स्टूडेंट? एट कैथोड मरकरी HgO एक्ट एज एनोड, ओके कैथोड। सो वाटर, इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर इट विल गेन टू इलेक्ट्रॉन विच वॉज रिलीज बाय द जिंक, ओके। सो इट विल फॉर्म मरकरी, प्योर मरकरी एंड टू ओ एच। तो आप यहाँ देख लीजिए, जो कैथो, जो एनोड पे ओ एच कंज्यूम हो रहे हैं वो कैथोड पे बन गए, यानी कि ये कैंसिल है, इसकी कंसनट्रेशन कॉन्स्टेंट है। अब भाई कंसनट्रेशन कॉन्स्टेंट है स्टूडेंट, सो इट इज़ सिंपल, इट विल गिव कॉन्स्टेंट वोल्टेज, क्योंकि इलेक्ट्रोलाइट कंज्यूम नहीं हो रहा। ओवरऑल रिएक्शन क्या होगी स्टूडेंट? इलेक्ट्रॉन विल बी कैंसिल्ड, ओ एच विल बी कैंसिल्ड, सो जिंक अमलगम विद द हेल्प ऑफ एच जी ओ मर्क्यूरस ऑक्साइड, इट विल गिव जिंक ऑक्साइड, ओके प्लस प्लस वाटर विल बी ऑल्सो कैंसिल्ड प्लस एच जी, ओके। सो इन दिस रिएक्शन नो इन्वॉल्वमेंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट। आप बताओ इसमें इन्वॉल्वमेंट कहाँ दिख रही है आपको इलेक्ट्रोलाइट की? नहीं दिख रही ना, जैसे आपको उसमें सेकेंडरी सेल में H2SO4 की कंसंट्रेशन कम होनी शुरू हो गई थी, दैट्स वाई इट विल गिव द कॉन्स्टेंट वोल्टेज थ्रू आउट इट्स लाइफ, ओके। सो सेल पोटेंशियल इज 1.34 वोल्ट, लेसर देन द लैक्लेन्जे सेल, जो अभी हमने ऊपर पढ़ा था, ड्राई सेल, ओके, बट इट गिव्स द कॉन्स्टेंट वोल्टेज थ्रू आउट इट्स लाइफ। वो मैंने आपको बता दिया है, क्यों? बिकॉज नो इन्वॉल्वमेंट ऑफ आयन, आयन डज नॉट कंज्यूम एट कैथोड और एनोड, कंसनट्रेशन विल रिमेन सेम, जनरली होते तो हैं बट ओवरऑल इसकी कंसनट्रेशन क्या होती है, सेम होती है। सो दिस इज ऑल अबाउट स्टूडेंट इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, वी हैव कंप्लीटेड अवर चैप्टर, ओके, थैंक यू, गुड बाय।